वो भजन है बंसीवट में राधे राधे, ये वही बंसीवट है जहाँ भी भगवान कृष्ण की बंसी की आवाज़ आती है। आना जी बंसी बजाते थे। तो हेलो दोस्तों, अभी हम 3 लोग बंसीवट में घूम रहे हैं, ये मैं, ये मनीष और वो विवेक। तो सीन आज कुछ ऐसा हुआ था, मैं और मनीष सुबह मार्केट गए थे सिर्फ कटिंग कराने के लिए। कटिंग कराते कराते मेरे कुछ दोस्तों का कॉल आता है कि हम तुम्हारे गांव में खड़े हैं और आप आ जाइए। तो मैं अपने गांव से थोड़ा दूर था, तो मैंने विवेक के पास कॉल किया कि विवेक अपने साथ वाले 2 लड़के आ चुके हैं, तू उनके पास चला जा। मार्केट से मैं उनके पास पहले पहुंच गया, लेकिन विवेक मुझे रास्ते में मिला आता हुआ। तो सीन क्या हुआ, घर बैठाए 10 मिनट, फिर बाहर घुमाने ले गए। तो उन भाइयों को कहीं जाना था तो वो निकल गए। तो फिर हम तीनों लोगों का प्लान बना के देसी स्विमिंग पूल नहाने चलते हैं, जिसे बोलते हैं कुंडी। गांव की देसी भाषा में कुंडी बोलते हैं उसे। हम प्लान बना था उसे नहा के घर आ जाएंगे, लेकिन उस प्लान को कैंसिल करते हुए कुंडी गए, कुंडी चलती नहीं मिली। गैल में बरसात आ गई, बरसात में नहाते हुए फिर हमारा प्लान बन गया राधा रानी मंदिर जाने का। तो रास्ते में पड़ता है बंसीवट। बंसीवट एक धार्मिक स्थल है जो ब्रिज में पड़ता है, आपने सुना होगा। वो भजन है बंसीवट में राधे राधे, ये वही बंसीवट है जहाँ अभी हम घूम रहे हैं। तो अभी आपको बंसीवट के जंगल के दर्शन करा रहे हैं और अभी थोड़ी देर में मंदिर में जाने वाले हैं, तो मंदिर के दर्शन कराते हैं। बंसीवट में ना एक बहुत प्राचीन कहावत है कि यहाँ एक पेड़ है, जो जिस पेड़ के नीचे बैठ के कान्हा जी बंसी बजाते थे, उसमें से आज भी बंसी की आवाज़ आती है। तो आज आप लोगों को वो पेड़ दिखाएंगे और हम सुनने की कोशिश करेंगे वो आवाज़ आज भी आती है क्या, और आप लोगों के साथ शेयर करेंगे हमें आवाज़ आई या नहीं आई। अभी हमने आपको जंगल के दर्शन कराए थे। बंसीवट का जो जंगल है, ये मेन गेट है मंदिर का। चलते हैं अंदर। ये मनीष ने एंट्री ले ली है, ये हम भी एंट्री ले रहे हैं। यहाँ पे ये बारिश की वजह से रेत जम गया है, वरना ये बालू रेत टाइप होती है। यहाँ बच्चे खेलते हैं, कोई भी खेल सकता है, रेत से बहुत आनंद आते हैं। स्टार्टिंग है मंदिर की। ये राधा रानी जी हमारी। और मैं जिसकी बात कर रहा था, बहुत प्राचीन पेड़ है, वो ये है। देखिए दोस्तों, इस पेड़ की अभी तक ऐसी मान्यता है कि इसमें कोई श्रद्धा से और भाव से आता है और कान लगा के सुनता है तो उसे आज भी भगवान कृष्ण की बंसी की आवाज़ आती है। और जो कोई श्रद्धा से और भाव से आता है, बिल्कुल 100% उन्हें श्योरमेंट से आवाज़ आती है। सीखने वाली बात नहीं है 1% भी। अब मनीष और विवेक कान लगा के देखेंगे आवाज़ आती है कि नहीं। ये तो वैसे ही पापी हैं, हालों को आवाज़ आएगी ही नहीं। देखते हैं लेकिन ट्राई करके। विवेक तुम भी देखो आवाज़ आती है कि नहीं। भाई नहीं है। तो यहाँ आएगी कैसे, पापियों को नहीं आती। ये विवेक बहुत श्रद्धा से और भाव से, मुझे लग रहा है ध्यान केंद्रित करके आवाज़ सुनने की कोशिश कर रहा है, लेकिन मुझे लगता है इसको भी नहीं आएगी, क्योंकि इसने बहुत बड़े बड़े कर्म कांड कर रखे हैं। वो तो आ रही है भाई, आ रही थी बैठते आ रही है। मज़े लेने वाली बात है, इनको नहीं आई। लेकिन जो ऐसा बोलना है, जो श्रद्धा और भाव से आते हैं, उन्हें सचमुच यहाँ आवाज़ आती है। और अगर आप भी आना चाहते हैं तो यहाँ ये मथुरा ज़िले में एक तहसील पड़ती है माठ से बिल्कुल 1 किलोमीटर की दूरी पे बंसीवट है। और ये मंदिर हैं बंसीवट के, आप देख सकते हैं। हमारे कपड़े गीले हो रखे हैं तो हम अंदर जा नहीं सकते, यहीं से आपको दर्शन करा सकते हैं बस।